हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल टेक टॉक विद सरा में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अब आप कॉल आने पे रिंगटोन नहीं वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। लेकिन उससे पहले गाइस, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल टेक टॉक विद सरा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप जाके सब्सक्राइब के बटन के ऊपर टैप कर दें। और अगर आप चाहते हैं आपको मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिले तो आपको जो उसके साइड में एक बेल आइकन दिख रही है, आप उसके ऊपर भी टैप करें। तो चलिए गाइस, अब हम हमारी आज की वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप फ्री में वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको एक दो फीचर और बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी कॉन्टैक्ट के लिए पर्टिकुलर एक फोटो सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर कैसे आप अपने फोन से किसी भी वीडियो को अपलोड करके उसे अपनी वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। तो प्लीज मेरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए ताकि आपको इन सभी फीचर्स के बारे में पता लग सके। तो सबसे पहले अगर आप वीडियो रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो आपको एक ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। ऐप को डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और सर्च करें VYNG वीडियो रिंगटोन। गाइस, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, तो आप वहां से भी सीधा जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका लिंक आ चुका है। तो गाइस, अब मैं इसको अब इंस्टॉल कर लूंगा। तो अब आप देख सकते हैं कि इसकी डाउनलोडिंग प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है और इसकी रेटिंग्स भी काफी अच्छी हैं। गाइस, आप देख सकते हैं इसकी रेटिंग्स 4.5 है, तो जो कि बहुत ही एक अच्छी रेटिंग है। तो गाइस, अब आप देख सकते हैं कि हमारी ऐप यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। तो अब हम इस ऐप को ओपन कर लेंगे। इस ऐप को ओपन करने के बाद आपके पास एक नीचे ऑप्शन आएगा गेट स्टार्टेड का, तो आप उसके ऊपर टैप करें। तो गाइज, इसके बाद आपको इसे काफी सारी परमिशन देनी होगी और नीचे नोटिफिकेशन असेस भी इसको करना पड़ेगा। तो उसके लिए आप सेट के ऊपर टैप करें। सेट के ऊपर टैप करने के बाद आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे, तो आप VYNG के ऑप्शन के ऊपर टैप करके इसे ओके कर दें। तो गाइज, अब जो नीचे ऑल सेट लिखा हो उसके ऊपर टैप करो। इसके बाद गाइज, आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना पड़ेगा और उसके बाद आपके पास एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, तो आप इसे वेरीफाई कर लें। तो गाइज, अब आप देख सकते हैं कि हमारी ऐप यहाँ पे ओपन हो चुकी है। यहाँ पे आपको होम पेज पे ही काफी सारी वीडियोस मिल जाएंगी जिसको कि आप वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे काफी सारी कैटेगरीज हैं, जैसे कि पंजाबी, इंडो, डांसर। तो गाइज, आप इनमें से भी कोई सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप ऊपर जाके सर्च भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं एक वीडियो को सर्च करूंगा, लाहौर। जैसे गाइज, आप सभी को पता ही है कि लाहौर गाना गुरु रंधावा का है, तो अब मैं उसको सर्च कर लूंगा। उसे सर्च करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे कि यहाँ पे मेरे पास काफी सारी वीडियोस आ चुकी हैं। ये ऑफिशियल वीडियो भी हैं और फैन मेड वीडियोस भी हैं। तो मैं ऑफिशियल वीडियो को सिलेक्ट कर लूंगा। अब मेरी वीडियो यहाँ पे प्ले हो रही है। तो इसको वीडियो रिंगटोन लगाने के लिए आप नीचे देख सकते हैं एक सेट वीडियो का ऑप्शन है, तो अब आप उसके ऊपर टैप कर दें। सेट वीडियो के ऑप्शन के ऊपर टैप करने के बाद आपको पता लगेगा कि आपकी वीडियो यहाँ पे सेट हो चुकी है। वीडियो को सेट करने के बाद आप जो नीचे ऑप्शन है टेस्ट कॉल का, आप उसके ऊपर टैप करें और इसके बाद आपको एक प्रीव्यू मिल जाएगा कि जब भी आपके मोबाइल के ऊपर कोई फोन आएगा तो आपकी स्क्रीन किस तरह दिखेगी। तो गाइज, अब मैं आपको एक डेमो करके दिखाता हूँ। अब मैं इस फोन पे किसी और फोन से कॉल करने वाला हूँ। तो अब आप देख पाएंगे कि यहाँ पे कॉल आ चुकी है और मेरी जो गुरु रंधावा के लाहौर गाने वाली वीडियो थी वो यहाँ पे प्ले होनी स्टार्ट हो चुकी है। सो गाइज, अब आपको ये तो पता लग चुका है कि कैसे आप किसी भी वीडियो को सिलेक्ट करके उसे वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। लेकिन अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी गैलरी में से किसी भी वीडियो को सिलेक्ट करके उसे वीडियो रिंगटोन बना सकते हैं। तो उसके लिए गाइज, आप नीचे देख सकते हैं कि एक पिंक कलर का राउंड सा छोटा सा बटन है, तो आप उसके ऊपर टैप करें। उसके बाद आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे, इंस्टाग्राम सिंक का और अपलोड अ वीडियो। तो आप अपलोड अ वीडियो के ऊपर टैप करें। इसके बाद गाइज, आप सीधा अपनी गैलरी में पहुंच जाएंगे। अपनी गैलरी में पहुंचने के बाद आप किसी भी वीडियो को सिलेक्ट करें जो भी आपको पसंद है, तो वो आपकी वीडियो रिंगटोन लग जाएगी। तो गाइज, अब मैं आपको इस ऐप के एक और फीचर के बारे में बताता हूँ। तो जो नीचे कस्टम का ऑप्शन है आप उसके ऊपर टैप कर दें। सो गाइज, अब आप यहाँ पे देख पाएंगे कि आपके हर एक कॉन्टैक्ट के आगे यहाँ पे दो आइकन आ चुके हैं। एक बॉम्ब का आइकन है और दूसरे आइकन में है पेंसिल। तो अब इनसे होगा क्या, मैं आपको दोनों के बारे में बता देता हूँ। सो गाइज, जब भी आप किसी भी कॉन्टैक्ट के आगे वाले बॉम्ब आइकन के ऊपर टैप करेंगे तो आपके पास यहाँ पे एक लिंक आ जाएगा जो कि आप SMS के राहीं या WhatsApp के राहीं उस कॉन्टैक्ट को सेंड कर पाएंगे। और इस लिंक को जब वो कॉन्टैक्ट वाला ओपन करेगा तो उसके बाद वो आपके लिए एक वीडियो खुद की सिलेक्ट कर सकता है। तो इसके बाद गाइज, जब भी वो कॉन्टैक्ट वाला आपको फोन करेगा
तो आपके फ़ोन पे वही वीडियो रिंगटोन बजेगी जो उस कॉन्टैक्ट वाले ने सेट की होगी। सो गाइस, अब मैं आपको बताता हूँ कि पेंसिल के आइकन पे टैप करने के बाद आपके पास क्या ऑप्शन आएंगे। तो गाइस, इसके बाद आप किसी भी फोटो को सिलेक्ट कर पाएंगे। तो जब भी वो कॉलर आपको कॉल करेगा तो आपकी स्क्रीन पे वो फोटो आ जाएगी। तो बेसिकली आप फोटो सिलेक्ट कर सकते हैं अपनी रिंगटोन के ऊपर, नहीं तो फिर आप अपलोड फोटो पे जाके किसी भी फोटो को अपलोड करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं। सो गाइस, इस तरह आप अपनी मर्जी की किसी भी वीडियो को सिलेक्ट करके उसे अपने फ़ोन पे वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं, वो भी बिल्कुल ही फ्री में। सो आई होप सो गाइस, आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।